नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव। ये है कुदरती स्विमिंग पूल। तो देख सकते हैं आप लोग, हम लोग आ चुके हैं लगभग 800 फीट ऊंचा हाइट पे और यहाँ का मज़ा ले रहे हैं। ये है गीता घाट वाटरफॉल जो कि सासाराम में पड़ता है। काफ़ी आनंदित जगह है। आप अगर यहाँ पे एक बार आते हैं तो वाकई इस जगह का आप हो जाएंगे फैन और एक बार आना पसंद करेंगे। देख सकते हैं कितना मस्ती कर रहे हैं। और क्या बात।